अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एक ट्राईपॉड का रिव्यू करवाने वाला हूँ जो बहुत ही अच्छा ट्राईपॉड है और इसकी कीमत भी बहुत ही कम है, यानी कम पैसों में ये मिलता है। इसको मैंने GoTo से ऑनलाइन शॉपिंग किया है, ऑनलाइन मैंने उससे मंगवाया है और ये मुझे तकरीबन 600 रुपये पर मिला है और बहुत ही अच्छा ट्राईपॉड है। मैं अभी उसको ओपन करूँगा आप लोगों के सामने ही और उसको एक एक चीज़ आप लोग दिखाऊंगा कि इसमें क्या है और ये कैसा काम करता है और किस तरह इसमें आपने मोबाइल लगाना है और किस तरह ये काम करता है। तो बहुत ही सिंपल ट्राईपॉड है और बहुत ही अच्छा है और बहुत ही कम पैसों में मिला है। तो दोस्तों, अगर आप लोग यूट्यूबर है और आप लोग बाई करना चाहते हैं तो आप बाई कर सकते हैं। दराज से भी, GoTo से भी और भी बहुत से ऐसी वेबसाइट है ऑनलाइन जो आप इससे उसको मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, अब चलते हैं उसको ओपन करके आप लोग के सामने दिखाते हैं। पर ये मिला है, आप देख सकते हैं कि ये सभी मैंने उसको ओपन कर लिया है। अभी उसको ओपन कर लिया है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये आप इसमें देख सकते हैं कि ट्राईपॉड है, TF3110 है और इसमें ये चीज़ें हैं। आप देख सकते हैं ये 420 ग्राम इसका वजन है और इसमें ये चीज़ें हैं। और आप देख सकते हैं ट्राईपॉड TF3110 मेड इन चाइना है। ये इसकी कोई और कब्ज वगैरह नहीं है, ये चाइना से ही आता है। तो आप इसमें भी देख सकते हैं दोस्तों। ये अभी मैंने इसलिए ओपन कर लिया है कि मैंने सोचा कि आपका टाइम भी ज़ाया ना हो जाए, क्योंकि अगर मैं आप लोगों के सामने इसको ओपन कर लेता था तो आपका टाइम बहुत ज़ाया होता था। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको साइड पर कर लेता हूँ। इसमें से मुझे ये मिला है जो है एक पेपर सा है, इसमें बस सिर्फ मेरा एड्रेस है वगैरह। इसकी ये जो है मुझे 680 रुपये का ये मुझे मिला है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैं इसको साइड पर कर लेता हूँ। ये इसमें पड़ा हुआ था, इसमें जो है ये पड़ा हुआ था, तो मैं दोनों को साइड पर कर लेता हूँ दोस्तों। अभी मैंने इसको ओपन कर लिया है दोस्तों। मुझे एक ये मिला है और साथ में ये भी मिला है, मैं इसको भी साइड पर कर लेता हूँ दोस्तों। आपने इसी को उठाना है और आपने इसके साथ इसको लगाना है और जब आप इसको अपने मोबाइल इसके साथ लगाते हैं तो आपने इसको इस तरह लगाना है। ये नीचे जो है ये वाला आपने इसको हाथ से दबाना है ताकि ये अच्छी तरह से टेढ़ हो जाए। अच्छा, ठीक है दोस्तों, तो आप इसको इसमें इसी तरह मोबाइल लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप इसको जो है ना यहाँ पर मोबाइल लगा कर आप इसको इस तरह भी कर सकते हैं, इसको इसी तरह घुमा फिरा भी सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत ही अच्छा ट्राईपॉड है मेरे ख्याल से। ये तो कमज़ोर है मगर इसकी प्राइस भी बहुत ही कम है, मगर फिर भी आप इसको जितना बड़ा भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आप इसको बड़ा भी कर सकते हैं, आप इसको लॉक लगा सकते हैं। बस आपने इसी तरह इसको लॉक लगाना है। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं। अगर आप इसको छोटा करना चाहते हैं तो फिर से आपने इसको छोटा करना है और आप इसको दोबारा भी लॉक लगा सकते हैं इसी तरह। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा ट्राईपॉड है। इतनी कम पैसों में ये मिलता है तो अच्छा ही होगा, क्योंकि और भी तो इसमें बहुत से आते हैं मगर वो जो है महंगे होते हैं, मगर ये जो है छोटे यूट्यूबर के लिए बहुत ही एक अच्छा है। आप वैसे भी और भी बहुत से ट्राईपॉड जो है अपने घर में भी बना सकते हैं दोस्तों। मैं आप लोगों को इंशाल्लाह आने वाले नेक्स्ट वीडियो में ये भी बताऊंगा कि आप किस तरह अपने ही होम में एक छोटी सी ट्राईपॉड बना सकते हैं और वो भी आपको सिर्फ 10 रुपये का खर्च आएगा, आप बना सकते हैं। ये तो मैंने 680 रुपये का ख़रीदा है, मगर आप बहुत ही सिंपल यानी कम पैसों में भी आप बना सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है आपको पसंद आई होगी, ये ट्राईपॉड आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह 4-5 दिन के बाद मैं एक मोबाइल का भी रिव्यू करवाऊंगा। एक सिंपल सा मोबाइल है मगर इसमें जो है 4 सिम लगते हैं और वो बहुत ही एक अच्छा मोबाइल है। मैंने खुद जो है इसको यूज़ किया है और आपको इंशाल्लाह वो भी पसंद आने वाली है। तो दोस्तों, आने वाली वीडियो के लिए आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और सामने बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करना है। तो अब इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़।